पहले तो टाइपिंग में जाना, जैसे गूगल हो मैसेज से कहीं भी, तो मैं गूगल में जा रहा हूँ। क्या सेटिंग में जाना, सेटिंग में जाने के बाद गेम्स 3 नंबर में जाना, उसके बाद प्लस पे क्लिक करना, एल्बम में क्लिक करना, उसके बाद फ़ोटो चॉइस कर लेना अपना खुद का फ़ोटो, जैसे मैं कर रहा हूँ। ये बहुत इजी है, कहीं ऐप सब डाउनलोड करने का ज़रूरत नहीं है दोस्तों, खुद का मोबाइल में कर सकते हो। तो जैसे मैं ये चेंज करके ये नहीं लगेगा, ये वाला लगा रहा हूँ। तो चलो देखो, इसको ब्राइट में डालना, नेक्स्ट जो आएगा इसमें ब्राइट में डालने से ठीक है। फिर उसके बाद ये वाला जो ऑन है कीवर्ड का, ये ऑफ में रखना, ऑन में रखने का तो गाइडलाइन दिखेगा। तो बस हो गया दोस्तों, इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना दोस्तों।